हाय नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल G&K में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बताने वाला हूँ आरआरबी लोको पायलट एंड टेक्नीशियन से एप्लीकेशन से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी कि आपका फॉर्म जो है आपने डाला था आरआरबी लोको पायलट एंड टेक्नीशियन में एक्सेप्ट हुआ कि नहीं। और एक बात दोस्तों, जो अभी तक मेरा चैनल G&K सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। जो पास में रेड कलर का बटन है उसको दबा दीजिए और जो बेल आइकन है उसको दबाना मत भूलिए कि जो भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सरकारी रिजल्ट पर जाएं और सरकारी रिजल्ट पर जाने के बाद यहाँ पर देखिए एडमिट कार्ड लिखा है। यहाँ पर रेलवे आरआरबी ग्रुप डी फॉर्म स्टेटस पर क्लिक करें। यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे और देखिए दोस्तों, यह हर जोन के फॉर्म लिखे हैं, जैसे अहमदाबाद, अजमेर, इलाहाबाद, किसी भी स्टेट का आप फॉर्म चेक कर सकते हैं। अपना स्टेट चेक कर सकते हैं, जहाँ कहीं भी किए हो अपना स्टेट एप्लीकेशन चेक कर सकते हैं कि आप सेलेक्ट हुआ कि नहीं। यहाँ पर जाने के बाद ये लिखा है चेक फ्रॉम फॉर्म स्टेटस। यहाँ पर आप क्लिक करें। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सेलेक्ट योर आरआरबी लॉगिन, यानी कि आप अहमदाबाद, अजमेर, किसी भी जगह के हों आप चेक कर सकते हैं अपना एप्लीकेशन फॉर्म कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ कि नहीं। यहाँ पे जाने के बाद जैसे मैं चेक करता हूँ, कोई भी ले लें, अहमदाबाद का चेक करूँ। अहमदाबाद चेक करने के बाद अहमदाबाद यहाँ पर देखें रजिस्ट्रेशन, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालें और डेट ऑफ बर्थ डालें और जो है कैप्चा वहाँ पर डालने के बाद यहाँ पर लॉगिन कर दीजिए और आपका फॉर्म जो एक्सेप्ट हुआ है तो आ जाएगा। और दोस्तों, ये वीडियो जो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।